एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल फैब बेगना। तो आज रिव्यू है एंड कंपैरिजन है शुगर कॉस्मेटिक्स की दो फाउंडेशंस के बीच। वन ऑफ द फाउंडेशन इज द न्यू वन दैट इज रेज फॉर कवरेज 24 आवर फाउंडेशन एंड द शेड दैट आई हैव परचेज इज 07 वनीला लाटे। नाउ इसमें 15 आपको शेड्स मिलने वाली है एंड दिस रिटेल्स फॉर 799 रुपीज। एंड येस, द आउटर बॉक्स इज लाइक दिस, द कार्डबोर्ड बॉक्स वेयर देयर इज अ फेस ऑफ दिस वंडरफुल लेडी एंड दिस कम्स इन दिस ट्यूब pack and quite travel friendly, yes, but I guess no one is traveling right now. Anyway, classic packaging है Sugar Cosmetics की, it's black in color. And इसके साथ जिसका मैं comparison करने वाली हूँ and that is the Sugar Cosmetics Ace of Face Foundation Stick and that is also in the same shade that I have Vanilla Latte. However, this retails for 999 and इसमें 22 shades available है. So yes, that's the point of this video, क्योंकि इस वक्त मैं देखना चाहती हूँ वाकई ये foundation खरीदने का कोई मतलब है कि नहीं, because there is the pandemic, people are dying, people are losing their job, or maybe there is no salary increase, or maybe salary mein kam ho gaya hai, so every penny matters right now. Cosmetics and buying makeup is the least important thing I think in my life. I don't know about you people, but yes, since I'm a beauty blogger and since I'm an influencer and I love makeup, I have to keep on buying certain makeup products. अगर आप मेरे चैनल को फॉलो कर रहे हो तो आप देखोगे कि शुगर कॉस्मेटिक्स हैज़ लॉन्च सो मेनी प्रोडक्ट्स दिस ईयर, बट आई हैव नॉट रिव्यूड एनीथिंग, बट दिस इज द फर्स्ट वन आई जस्ट गॉट इट बिकॉज आई रियली वांट टू सी इफ दिस फाउंडेशन इज वर्थ बाइंग एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम। एंड अगर आपके पास ये स्टिक फाउंडेशन है क्योंकि शेड रेंज में मैचिंग हो रही है, यू रियली वॉन्ट टू इन्वेस्ट द मनी टू जस्ट टू गेट फॉर दिस वन और नॉट। एंड there are many influencers, many YouTubers, you will be able to see all the shade range. तो मेरे पास एक शेड है उसका कोई that doesn't matter. अगर आपको शेड्स के सारे शेड्स देखने हैं, click on to someone who have received the PRs, so you will be able to see all the shades there. But I am here to see whether it's worth your money or not, and it's if it's worth my money or not. This evening I received this one, so this will be a first impression also about this foundation. आज मैंने face में कुछ भी नहीं डाला है, बस I have used a toner and just I have used a moisturizer. Nothing else is there on my face. I have a clean face, and yes, now let's start applying it. Well, I have the brush and I have the beauty blender, but first मैं brush से लगाऊंगी दोनों को, because I want to see that it is a good foundation or not applying with the brush, or let's see if it's a good one applying it with the sponge. So how that is possible? It's possible is that वैसे मेरे पास एक ही ब्रश अब देख रहे हो, क्योंकि स्टिक ऑफ लाइक स्टिक फाउंडेशन के साथ खुद का ब्रश आता है. सो या लेट्स बिगिन. तो ये जो फाउंडेशन है अभी भी सील पैक है, आप देख सकते हो. आई एम ओपनिंग द सील पैक एंड मैं अपना मिरर ले रही हूँ. ये बॉबी ब्राउन की मिरर है. Let me take it on my hand a bit and then apply it on my face. By the way, my darling Misha is also here in this room and she's also shooting. Yeah, she's also shooting with her own camera, that is a toy camera. Okay, तो मैंने इतना सा product लिया है and I'll start applying it. Let me dot the whole face. तो मैं अपने right side में ये apply कर रही हूँ. This has a creamy consistency, but what I feel that ये full coverage foundation है. देख के ऐसा लग रहा है like consistency काफ़ी thick है. Okay, so yeah. By the way, nowadays all the companies are so crazy in doing their marketing. Like every company is bringing out something new every month. Sugar Cosmetics को देख लो. Wonder Woman, I did not buy anything from that because I didn't like the packaging. Next, I thought ki there's so many things actually I did not buy that one. Like how can you bring so many lipsticks when you know people won't be able to wear the lipsticks, and even if they're wearing it, nobody will be able to see the lipsticks. So what's the point of bringing out so many lipsticks in the market? I was a bit confused. Okay, ये काफ़ी मैट फिनिशिंग दे रही है अभी मुझे लाइक ब्लेंडिंग करने के बाद. मैंने ये ब्रश यूज़ किया है एंड ये वेट एंड वाइल्ड का ब्रश है एंड इट्स वेरी थिक.
वॉट आई कैन फील कि इतना थिक है एंड इतना मैट है, आई डोंट थिंक दिस विल बी वेरी गुड फॉर ड्राई स्किन पीपल. एंड इफ़ यू हैव अ ड्राई स्किन देन यू हैव टू अप्लाई अ लॉट ऑफ मॉइस्चराइजर एंड सीरम ऑन योर फेस बिफोर अप्लाइंग दिस, अदरवाइज दिस विल सेटल ऑन योर ड्राई पैचेस. क्योंकि मेरे यहाँ पे स्माइल लाइन है, अभी से ये सेटल होना शुरू हो गया है. ओके, बट स्टिल आई विल गिव सम टाइम. नाउ ये है स्टिक फाउंडेशन इन द सेम शेड वनीला लाटे, एंड मैं इसका जो ब्रश है मैं उसी से ब्लेंड करूँगी. हाउ एवर द ब्रश इज़ नॉट ऑफ द बेस्ट क्वालिटी, बट यस इट्स यू कैन मैनेज इट. एक बार ही मैं लगाऊँगी जस्ट टू सी. आई थिंक द शेड प्रिटी मैच हो रही है, लाइक सेम है, लाइक इसका वनीला लाटे एंड इसका वनीला लाटे मुझे लग रहा है सेम ही है. कवरेज अगर देखा जाए तो दोनों का ही सेम है, लाइक दिस इज स्टिक फाउंडेशन एंड दिस इज द ट्यूब एस ऑफ द फेस. लाइक क्या नाम है, नाम भी भूल रही हूँ. रेज फॉर कवरेज फाउंडेशन, एंड ये है स्टिक फाउंडेशन. उससे मुझे आसानी होती है, एस ऑफ फेस फाउंडेशन स्टिक. एनीवे दोनों की कवरेज एक है, दोनों ही मैट है. एंड दोनों की अगर शेड की बात किया जाए तो वनीला लाटे एग्जैक्टली सेम है. सो अगर आप शेड ढूंढ रहे हो कौन सा शेड मुझे लेना है, क्योंकि आपको स्टिक फाउंडेशन में 22 शेड्स मिल रही है एंड हियर यू आर गेटिंग ओनली 15 शेड्स, सो आई थिंक इट मस्ट बी वेरी इजी फॉर यू टू नो योर शेड. इफ लाइक 15 शेड्स में अगर आपके शेड्स हैं देन यू विल नो विच शेड टू गो फॉर, बिकॉज शेड्स की मैचिंग एग्जैक्ट हो रही है. ओके, एंड या जस्ट मैं ब्यूटी ब्लेंडर से दोनों साइड्स को मैं थोड़ा सा यू नो ब्लेंड करना चाहती हूँ जस्ट टू सी. नथिंग मच, प्रीटी मच ईजी टू अप्लाई. नाउ आई विल फिनिश ऑफ माई मेकअप एंड देन आई एम कमिंग बैक टू यू गाइज अगेन. सो मैंने पूरा फाउंडेशन लगा के मैंने पूरा मेकअप मैंने कंप्लीट कर लिया है एंड नाउ इज़ द वर्डिक्ट. लाइक ऑलरेडी एक घंटा मेरा पास हो गया है, उससे ज़्यादा भी हो गया है, क्योंकि मैंने ट्रांसफ़र किया है फर्स्ट पार्ट को. उसके बाद मैंने और एक शूट किया है, दैट इज़ द फेस पैलेट दैट आई परचेज फ्रॉम टू फेस. तो उसका मैंने पूरा अप्लाई करके दिखाया, तो इस बीच में मुझे ताकि पता चले कि ये फाउंडेशन कैसा है. So both these foundations are almost pretty much same, like I said, in the coverage and the way they feel on the skin. अगर आपके पास ये stick foundation पहले से है then you already know that how this feels on your skin, and this feels exactly the same way. इसमें आपको product थोड़ा सा ज़्यादा मिल रहा है, you are getting 25 grams of product, where here you are getting only 12 ml of product, which is a bit less than what you are getting here. And इसकी price 999 है, जबकि ये 799 है. लाइक ये 800 की है, ये 1000 की है. सो अगेन प्राइस डिफरेंस है. दोनों की शेड रेंज में थोड़ा सा फ़र्क है. हियर यू गेटिंग 22 शेड्स, इसमें आपको 15 शेड्स मिल रहा है. मे बी शुगर फेल की ये 15 शेड्स ही ज़्यादा सेल हो रहा है, मे बी दैट इज़ अ रीज़न दे हैव ओनली 15 शेड्स, और या फिर शेड्स को एक्सटेंड बाद में कर सकता है. बट ओवरऑल दोनों ही प्रोडक्ट अच्छा है, एंड यस दोनों ही पैराबेन फ्री प्रोडक्ट है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है, वेरी गुड फॉर ऑयल स्किन पीपल, एंड दोनों ही फ्रेगरेंस फ्री है. एंड दोनों में ही ऐसा है कि अगर आपकी ऑयली स्किन है देन इट विल नॉट बिकम ऑयली बट इट विल रिमेन मैट ऑन योर स्किन, एंड दैट फिनिशिंग आई लव बिकॉज आई कम फ्रॉम द ऑयली फैमिली. बट आई एम नॉट श्योर that if you have extremely dry skin then how you will feel about it, because dry skin people ke liye ye thoda zyada matte lag sakta hai. Overall iski packaging bhi mujhe kafi pasand aaya hai, like tube packaging mein hai, and yes that is a very good thing. And aur to zyada kuch batane layak to hai hi nahi mujhe, jo lagta hai isme main jo keh sakti hu. Ha, agar ye stick foundation aapke paas nahi hai to definitely full coverage foundation this aap sugar se le sakte ho. You can try it, but I will say that if you have very dry skin, stay away from it because you might not like it, but I might be wrong again. And yes, dono hi foundation mujhe acha laga, but next time stick foundation khatam ho jane ke baad main yahi foundation lene wali hu. However, with the stick foundation you'll get a brush jo ki acha quality wala hai. Like today I applied with the brush only and aapko pata chala ki iski like
बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। एंड दोनों ही ना ऑक्सीडाइजेशन ऑलमोस्ट सेम तरीके से होता है, लाइक टीनी मिनी सा, लाइक 19-20 का फ़र्क होता है। मैंने अभी धो दिया, आई एम सो सॉरी दैट आई कुडंट शो इट, बट ऑक्सीडाइजेशन नहीं होता है अगर मैं कहूँगी तो वो सबसे बेहतरीन आंसर होगी आपके पास। लाइक 19 एंड 20 के डिफरेंस में जितना फ़र्क है, इसका भी वही फ़र्क है। ओवरऑल आई होप यू हैव एन्जॉय दिस वीडियो। अगर आपको अच्छा लगे देन डू गिव मी अ लाइक, एंड अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है देन डू सब्सक्राइब माई चैनल। एंड हर एक नया प्रोडक्ट्स खरीदना ज़रूरी नहीं है, बिकॉज राइट नाउ लाइक आई एम सेइंग, आई एम गिविंग यू एन एडवाइस, इट्स अ पैंडमिक सिचुएशन, सेव योर मनी फॉर द गुड डेज एंड फॉर द बैड डेज। इफ यू कैन हेल्प समबडी एल्स, इफ यू हैव समथिंग एक्स्ट्रा एक्सेस, डोंट waste that on the makeup. Yes, makeup khareedna mere paas abhi wastage lag raha hai is work, because makeup is the least important thing I think in our life, like at least for me. Sabke liye aisa nahi hoga, jo main soch rahi hu wo aap bhi socho, aisa nahi hai. It's just an advice to you, because tabhi khareedo if you want it, if you need it. Like need is much more important than want. Har ek company naye products launch kar raha hai, tai wo like whether it is a lipstick or a kajal or a foundation or a face palette, companies are doing as if nothing has happened, then the everything situation is under control. But guys, people are dying, people are losing their jobs, people are losing their lives. अगर आपके पास job भी है तो salary में कम हो रही है, increment तो बिल्कुल भी नहीं हो रहा है, kids are losing their lives, and not only their lives, the kids cannot go to school. एजुकेशन में इतना सारा प्रॉब्लम्स है, तो हमारी सोसाइटी में इतने सारे प्रॉब्लम्स है. सो फॉर मी डेफिनेटली मेकअप इज़ द लास्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. बट सिंस आई एम अ ब्लॉगर, सिंस आई एम अ ब्यूटी इन्फ्लुएंसर, आई एम ट्राइंग टू बाई ओनली दोज प्रोडक्ट्स जो कि मुझे कन्विंस हो रही हूँ कि ये देखना चाहिए कि वाकई ये सच में अगर मैं खरीदूँगी अगर एज अ कंज्यूमर, तो वाकई इट विल बी वर्थ माई मनी और नॉट. तो जब शुगर का ये लॉन्च हुआ था तो आई फेल्ट दैट आई रियली वॉन्ट टू सी इफ दिस फाउंडेशन इज एज गुड एज द स्टिक फाउंडेशन, क्योंकि अभी भी मार्क्स लगाने के बाद मैं लिपस्टिक नहीं लगाऊंगी तो चलेगा, लेकिन फाउंडेशन थोड़ा बहुत मैं लगाऊंगी तो हो जाएगा. एंड बाय द वे दिस इज सच अ फुल कवरेज फाउंडेशन लाइक दिस वन, आई डिडंट अप्लाई एनी कंसीलर ऑल्सो, आई हैव अप्लाई जस्ट दिस फाउंडेशन, एंड वो भी आपने देखा एक ही लेयर मैंने लगाया है. सो यस, दैट्स बहुत थोड़ा सा ज़्यादा लंबा हो गया, आई नो. सो एनी वे आई लाइक आई से आई मीट यू गाइज अगेन इन माई नेक्स्ट वीडियो. सो टिल देन टेक केयर एंड बाय.